दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। यह उड़ नहीं सकता है, इसलिए यह उड़ नहीं सकता है क्योंकि इसका शरीर भारी होता है। शुतुरमुर्ग की लंबाई लगभग 6 से 10 फीट तक होती है और इसके शरीर की वजनता लगभग 150 किलोग्राम होता है। यह 60 किलोमीटर की प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। यह सर्दियों में अपनी गर्दन को मिट्टी में दबाकर रखता है और इसके अंडे लगभग 2 किलोग्राम से अधिक वजन होते हैं।